हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे जोधपुरी मिर्ची बड़ा। उसके लिए मैंने ये 6-7 मिर्चें ली है। ये बड़े साइज़ की मिर्च है जो खाने में कड़वी नहीं होती। सबसे पहले हम इसको काट के तैयार करेंगे। ऐसे हम मिर्चों को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और हम इसके जो बीज हैं उन्हें निकाल देंगे। तो हम चाकू की मदद से इसके बीज निकाल देंगे। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो आप बीज को चाहे मत निकालिए। अगर कोई बीज रह भी जाए तो कोई डर नहीं। ऐसे हम सभी मिर्चें तैयार कर लेंगे। को काट के तैयार कर लिया है। इनके जो बीज हैं वो निकाल दिए हैं। कोई कोई बीज थोड़ा बहुत रह गया है तो वो कोई बात नहीं। और उसके लिए मैंने ये 5-6 आलू उबाले हैं। इनको मैंने ठंडा करके छील लिया है। इसको हम मैश करेंगे। ये बेसन लिया है, 1.5 कप बेसन लिया है मैंने। इसमें मैं मसाले मिलाऊंगी। आधा टीस्पून नमक मिलाएंगे, आप स्वाद अनुसार मिलाइए। और थोड़ी सी लाल मिर्च, आधा टीस्पून जितनी हल्दी। ये आधा टीस्पून मैंने अजवाइन ली है, इसको थोड़ा क्रश करके डालेंगे। ये 1/4 टीस्पून मैंने हींग का लिया है, इसको भी डाल देंगे। सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। घोल ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना बहुत पतला, जो मिर्चों के ऊपर अच्छी तरह से कोट हो जाए, बस इतनी ही कंसिस्टेंसी का चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको तैयार करेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ सकती हैं। इनका घोल तैयार हो गया है, बस इसी कंसिस्टेंसी का घोल चाहिए हमें। तो अब हम आलू तैयार कर लेते हैं। मैशर की मदद से हम आलू को मैश कर लेंगे, चाहे तो हाथ से भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम मिर्चों की स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए ये मैंने पैन गर्म कर लिया है गैस पर रख के, और मैं 2 टेबल स्पून जितना ऑयल डालूंगी। इसे गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो गया है। एक टीस्पून जितना जीरा डालूंगी। जीरा तड़क गया है। अब मैं इसमें आधा टीस्पून हींग का डाल रही हूँ। और अब मैं इसमें ये छोटी छोटी कटी 2 हरी मिर्च ली है मैंने, वो भी डाल देंगे। और ये कुछ अदरक कटा है मैंने छोटा छोटा, वो भी डाल देंगे। इसको थोड़ा पकाएंगे। हरी मिर्च और अदरक को भी मैंने थोड़ा भून लिया है। अब मैं इसमें आलू डाल दूंगी। गैस को हम स्लो कर देंगे। अब मैं मसाले डालूंगी। 1 चम्मच नमक, आप स्वाद अनुसार डालिए। और 1 चम्मच लाल मिर्च, पौना चम्मच गरम मसाला, और ये आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। इनको मिक्स कर लेंगे। हल्की सी मिठास देने के लिए इसमें मैं 1 छोटा चम्मच चीनी का डालूंगी। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। 2 टेबल स्पून जितना मैंने धनिया काट के रखा है, तो अब मैं धनिया भी डाल दूंगी इसमें। ये हमारी स्टफिंग बन के तैयार हो गई है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा करके इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। इस स्टेज पर आप नमक मिर्च चेक कर सकते हैं, अगर कम हो तो और डाल लीजिए। स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है। अब मैं इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ दूंगी। ध्यान रहे कि इसमें बीज ना जाए कोई भी। मिक्स कर देंगे इसको। अब हम मिर्चों में स्टफिंग को भर देंगे खूब अच्छी तरह से। ज़्यादा ज़्यादा जो स्टफिंग है वो भर दीजिए।
कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। अच्छी तरह से स्टफिंग को भर देंगे। इस प्रकार हम सभी मिर्चें तैयार कर लेंगे भर के। सभी मिर्चों को मैंने भर के तैयार कर लिया है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। बेसन के घोल में मैं 1 चुटकी जितना मीठा सोडा डालूंगी। मिक्स कर देंगे इसको। ये मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल को मैंने अच्छी तरह से पका लिया धुआं उठने तक। अब इसको मैंने थोड़ा सा गैस कम करके ठंडा कर लिया है। अब हम मिर्ची को हम घोल में अच्छी तरह से डिप करके तेल में छोड़ देंगे। ऐसे ही हम सभी मिर्चें तैयार कर लेंगे। और मिर्ची बड़े को हम ऐसे उलट पलट के सेक लेंगे। इसे हमने ब्राउन होने तक सेक लिया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। अब मैं इसको काट के दिखाती हूँ। ये हमारा बहुत ही स्वादिष्ट मिर्ची बड़ा बनके तैयार हुआ है। ये देखिए बेसन भी हमारा कच्चा नहीं रहा और बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो गई है। फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह बनाइए और खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।